Good afternoon, everyone. Give me a quick confirmation. Am I audible? Just send yes in the question window. Okay, guys, I got lots of yes. So we are just waiting for the 5 minutes to join other participants. After that, we will start. Okay, just wait for 5 minutes. We'll start at 3:05. Hello guys, I would like to welcome you all for this online machine learning training with Python. Okay. And few guidelines before we start that it is a medium of only voice. So you can type any question in question window so that we can solve it. And there are the certain things you already know, like before starting, you should create a profile. I think most of you already created the profile. And like first, you need to register. After that, you need to create your profile. Okay. After the profile part, what you need to do, you need to read these topics day by day, at least two topics a day. And you need to write the basic summary below to your profile. Okay, so some students are already doing this work. Some have not started to write the day-to-day activity. So guys, please start your day-to-day activity. Okay, like here, I can see the trainees and interns. And in that, I can see like this is a student and she have created the profile and then below it, comments. Answers is module-wise answers. Like below the profile, a topic name, date, topic name, and what you have learned in the that topic. And guys, this is I request to you all of you, please write a summary, a precise summary, not in detail. Within the 3-4 lines, you need to write only the summary, not the more than 4 or 5 line. Okay, just precise to maximum to 5 line. Okay. And for the today's class, you know, today we are going to start the modules. I'll take your class and I'll explain each and everything. And at the end, I'll provide some assignments to you. Okay. So just coming back to content. Okay. Like this is our Python module and the machine learning module. We need to cover all these things. So I'll try to cover the today. I'll cover 3 topics. One is basic Python, Python conditions, and Python loop. Okay. And before that, I request you, like if you have not installed any Python IDE,
please install Python IDE in your system, or you can use the Google Colabs to practice questions. Okay, so first of all, I'll show you our YouTube channel. You can go there and all the class recordings will be available there. So you can search here the GoEdu Hub. Okay, GoEdu Hub Technologies. And in the GoEdu Hub Technologies, in playlist, you can go. And there is a machine learning with Python. Here, I have uploaded two videos already. Okay, so we are going to provide you all the material here, like all the class recordings. So you can view from here also. So first thing is Python installation. You can view this video if you have not installed Python. So using this video, you can install Python, like you can install, if you want to install the Anaconda, here is guide is provided. And if you want to install any other IDE, you can install that is simply. Okay, and you can also use the Google Colab. Google Colab is online platform, like go to the Google and then type Google Colab. Google Colabs, and here is a Google Colab. Open this, and this is can you need to log in with your Google account, your Gmail account. Okay, and after that, here file, go to file and then open new notebook. Okay, in the new notebook you will open a Google Jupyter notebook. It is just like the Jupyter notebook. Google provides online Jupyter notebook, so you can use this without installing anything to your system. Okay, or you if you want to install, then you can go to the Google, download Anaconda, and then install the Anaconda steps given in the YouTube video. So you can subscribe our channel. Here we will provide each and every video. Okay, and second thing is, and this is the first video we have uploaded, and second is basic Python introduction also we have uploaded, and the one class we held yesterday, that was the batch one. So batch one class is also uploaded, and after the class, today's class also will be uploaded. Okay. But most important thing is we have live class. In live class, you can ask any question. I'll answer that questions. Okay. So first I'm going to start this topic, the basics of the Python. Okay, guys, in the basics of the Python, one second, Python basic introduction. I'm going to start Python basic introduction. In this, we will first we will study what is Python, how Python is useful, how Python is in what field Python is used, and we will start writing the code in the Python and basic operators and all these things we will study in this topic. So first of all of you know Python is a general purpose dynamic high level interpreted programming language. What does mean interpreted language? A language which do not need to require compilation step. And just a second, guys, I got a question. Kanika, ma'am, I have missed yesterday's webinar. Guys, from today onwards, you need to join this class only from 3 to 4:30. And the yesterday was the another class. You are now you are assigned to this batch only. So I'm starting from the very basic, and we will continue till the next coming 10 days, and we will cover the complete course content. Okay, so those who have joined today this class, daily you need to join the same class using the same webinar. You will get a daily email. Just check your emails. Okay, you will get updation emails like about your class time, each and everything.
it will be regularly on 3 to 4:30, but still you need to check your emails, okay? And only you need to join this class, okay? And Kanika is asking how to publish day-to-day activity on website. Kanika, you can watch this video, the guideline video, that will help you how to write the day-to-day activity. Okay. In online summer training, there is a guideline video. You can watch this video and this will help you. Okay. Because in today's class, I'm not discussing these things. If you still feel any issue, you can call to our this number given to the website. Our team will help you. Okay. So I was discussing what is basically Python. Okay, guys. It is a general purpose. There are three most important keywords: general purpose, interpreted, and object-oriented language. As I told you, interpreted language, which does not require a compilation step, general purpose programming language. And object-oriented language means it follows all the OOPs concept. Here, each and every variable is declared as an object, okay? So this is the simple Python, and nowadays we have different versions of Python. Now we have latest Python 3. In 3 we have 3.8 release. So this is about the discovered the Python. This is the simple history. You can read it by yourself. Now come to the characteristics. This is very important, guys. Characteristics, basically hum log isme kya sikhte hain, like how it is more important. So basically it is easy to learn. Easy to learn means we can learn this within very small period of time, and it have some simple syntax. There is no need to remember more syntax. It have easy keywords. So using that we can learn it very easily. Don't need to remember difficult things. Okay. And it is a free and open source. Free and open source means we do not need to require any proprietary. It is open source. Koi bhi software ki jab main open source ki baat karti hu, open source means you can freely download it and you can use it, right? So simply hum isko download kar sakte hain and use kar sakte hain. And then object oriented, it follow both the procedure oriented and object oriented programming. It supports the multiple inheritance and different OOPs concepts, okay? And portable, it run equally to the different platforms. We can run the program on the Windows as well as Linux, Unix, or Mac, okay? And it is an expressive language. Python code simple, it makes them more readable and understandable. It is very easy language, as I already told you, and I can say it is the easiest language on the earth. Python is easiest language. आप लोगों ने बहुत सारी language पढ़ी होंगी, like C, C++, Java, but it is easiest language. You can learn within the 10 to 15 days this language, okay? And it is integrated. Integrated means it can easily integrated with the other programming languages like C, C++, Java. We can combine other programming language codes with the Python code. And it have GUI programming. GUI means we can make graphical user interface. Like there are the lots of platforms like Django, Flask, Tkinter. We can use these frameworks and we can develop the GUI in the Python. Okay. And it has large standard library. Guys, this is the beautiful feature of the Python, because this standard library makes it's more strong. Basically, we can use different libraries for the different functionalities. So it have inbuilt libraries, inbuilt functions. Using them, we can do difficult calculations very easily. Okay. Now come to the applications where Python can be used. It can be used in the web applications. We can make the websites. Like I have already told you, we have different frameworks, Django,
pyramid, and then we have flask, all these things we have. And the other field is machine learning, and this is nowadays this is more popular field, you know, machine learning. Everybody want to learn the nowadays machine learning, and this can be implemented using the Python. And across the globe, everybody is like 90% people are using the Python to implementing the machine learning. Okay, then come to the scientific computing. In the scientific computing, we have lots of libraries like SkyPy, Pandas, and other packages for the research purpose, calculations, for the mathematics. So we can do the difficult calculations easily. And we can make the business applications, like for a particular business, we want to make a ERP kind of software, we can develop easily in the Python. And games, you can develop the games in the Python. There is a Pygame library. This is very nice library. Using the Pygame library, we can develop the games in the Python very easily. And GUI libraries to develop the user interface. And we can develop the desktop applications like YouTube, Dropbox, BitTorrent, Bazaar, and Cinema 4D are the desktop applications which are developed in the Python. They are using some way Python. Okay, so these are the basically applications which we are using in the Python, and some real-time application like Netflix is for the machine learning purpose. The recommendation system is developed in the Python. Facebook friend tagging and suggestions are built in the Python. Google is using for the its search purpose and some other purpose. They are using the Python. Basically, in some way they are using the Python. I'm not saying totally they are using the Python, but in some way they are using the Python. Okay guys, so these are the uses of the Python and what is basically Python. Ab hum log baat karenge syntax ka, ki hum log kaise Python ka syntax likh sakte hain aur how it is different from the other languages. Theek hai, अब मैं आपको एक प्रोग्राम है, दिस इज प्रोग्राम इन द सी. यू ऑलरेडी नो सी, मोस्ट ऑफ यू ऑलरेडी नो सी बिकॉज इट इज अ पार्ट ऑफ आवर कैरिकुलम. वी आर इंजीनियरिंग स्टूडेंट मस्ट स्टडी इन द फर्स्ट ईयर सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एंड दिस इज द वेरी बेसिक लैंग्वेज. ओके, सो इन सी इफ यू वॉन्ट टू प्रिंट हेलो वर्ड, अगर आपको एक हेलो वर्ड प्रिंट करना है तो आप लोग क्या करेंगे? बेसिकली यू नीड टू राइट 3-4 लाइन्स कोड दैट आई हैव शोन हियर. ओके, सो आपको एटलीस्ट ये कोड लिखना पड़ेगा फॉर हेलो वर्ड के लिए. बट फॉर द पाइथन व्हाट आई नीड टू राइट ओनली ए सिंगल लाइन. ओके गाइस, हियर आई एम गोइंग टू प्रैक्टिस इन द गूगल कॉल ऐप. यू कैन प्रैक्टिस ओवर योर आईडी और इन योर सिस्टम व्हाट एवर यू हैव इंस्टॉल्ड फॉर द पाइथन. ठीक है, मैं अभी गूगल कॉल ऐप में आपको दिखा रही हूँ. बाकी मैं एनाकोंडा यूज करती हूँ, जुपिटर नोटबुक यूज करती हूँ, तो वो भी मैं यूज कर सकती हूँ. ओके, सो बेसिकली मैं आपको ये शो कर रही हूँ कि हम लोग कैसे प्रिंट करते हैं. प्रिंट हेलो, सिंपल इन द पाइथन हाउ कैन वी रन सिंपल प्रिंट हेलो. इससे हमारे पास क्या होगा, एक हेलो प्रिंट हो जाएगा. ठीक है, और यही हेलो मुझे सी या जावा किसी में रन करना होगा, मुझे 4-5 लाइन का कोड लिखना पड़ेगा. ओके, सो दिस इज द सिंपल सिंटैक्स. एंड एज यू कैन सी पाइथन कोड इज शॉर्टर देन सी कोड. लाइक इंग्लिश सिंटैक्स, इट मेक्स पाइथन मोर इजी टू लर्न. राइट, कमेंट्स इन द पाइथन. पाइथन में हम लोग कमेंट्स कैसे लिखते हैं, वेरिएबल्स कैसे लिखते हैं. सो वी आर कमिंग टू द प्रैक्टिकल पार्ट. लाइक मैंने ये लिखा ए इक्वल टू 10, b is equal to 20, and c is equal to a plus b. Okay, and here I want to write a comment, like using the hash I can comment. I'm starting from very basic guys, and iske baad main iska thoda sa fast move karke ye teeno topic cover karungi. Har ek ke examples aapko mil jayenge. Okay, and in between if you feel any difficulty you can ask me. Okay, so it's adding two number. Okay, and I'm going to print C. So basically you can see here this hash is representing the comment. Okay, and mujhe multi line comment karna hai to triple single quotes mujhe likhna hoga.
Now this is in comment. We don't assign the value to the x. That's why it is giving the error. Okay. So basically comments हम कैसे लिखते हैं Python में ये आपने देख लिया. Simple hello हम कैसे लिखते हैं. अब मैं आपको बताती हूँ हम लोग input कैसे लेते हैं Python में. Basically आपको user से input लेना है कोई variable तो आप Python में input कैसे लेंगे. Like मैंने a equal to 10 define किया. अब मैं चाहती हूँ a मैं user से input लूँ. User input करे वही value मुझे चाहिए. ठीक है. So, उसके लिए मेरे पास एक इनपुट फंक्शन होता है a इज इक्वल टू इनपुट एंड डबल कोट्स हेलो एंटर ए वैल्यू. ओके सो व्हाट इट वांट इट इज आस्किंग मी टू एंटर ए वैल्यू आई एम एंटरिंग इट इज 100. ओके After that, I want to print value of a, print a. It is showing it is 100. Now I want to check the type of a. A kis type ka? Actually, I have not declared it is an integer or it is a string. मैंने कहीं पे भी यहाँ पे भी type declare नहीं किया था. Python में हम लोग data type declare नहीं करते. It is automatically decide according to the value. So, यहाँ पे मैंने 10 दिया तो इट विल इफ यू टाइप चेक द टाइप ऑफ ए इट विल प्रिंट द इंटीजर प्रिंट टाइप ऑफ ए. ओके इट विल गिव यू इंट बिकॉज ए हैव इंटीजर वैल्यू. नाउ आई वांट टू चेक द टाइप हियर. मैंने यूजर से इनपुट लिया है एंड यूजर ने 100 इनपुट दिया है. ओके type of a. I'm sorry, I need to run this again. I'm giving the value 100 and now I'm going to print it. Print 100. Okay, I need to, sorry, one second. I need to check the type only, na? I'm giving the value 500 and in place of int, I need to write type. Okay. And I can check it is showing the type of data is a string. Guys, this is very important concept. Python by default takes input as a string. आप जो भी input लेते हो उसको as a string लेता हो. अब आपको कन्वर्ट करना है आप उसको इंटीजर में कन्वर्ट करना चाहते हैं फ्लॉट में कन्वर्ट करना चाहते हैं आप किस तरह से कन्वर्ट करना चाहते हैं. यहाँ पे मैं कुछ भी वैल्यू ले सकती हूँ. आई कैन टेक ए इंटीजर आई कैन टेक ए फ्लॉट आई कैन टेक ए स्ट्रिंग वॉट एवर आई वॉन्ट आई कैन टेक एज ए इनपुट. ओके मनीष आई गॉट योर क्वेश्चन. मनीष इज आस्किंग मैम कैन आई टेक फ्लॉट वैल्यू. यस वी कैन टेक द फ्लॉट वैल्यू ऑल्सो. वी कैन टेक एनीथिंग. Now I'm taking the 100 and I have checked the type. Now I want to convert this into the integer. So what I need to write? मुझे क्या करना होगा? Print int of a. And अब मैं इसका type check करूँगी. Type. मैंने क्या किया? उसको integer में convert करा और फिर उसको type check किया. Now it will show me. I'm sorry, there is a bracket mistake. Now it is showing me it is an integer. So basically, it is taking by default as a string and I have converted it to an integer. ठीक है? हो सकता है कुछ लोगों को थोड़ा पढ़ा हुआ है. So slow लग रहा, but slowly I'll move very fast. So, अभी एक बार आप लोग बेसिक कंसेप्ट समझ लें उसके बाद हम थोड़ा फास्ट मूव करेंगे. ओके सबसे पहले हमने यूजर इनपुट लिया हमने उसको टाइप कर उसका टाइप चेक किया इट इज बाय डिफॉल्ट टेकिंग एज ए स्ट्रिंग. अब मुझे उसको कन्वर्ट करना है इधर आई वांट टू कन्वर्ट इन इंट इधर आई वांट टू कन्वर्ट इन द फ्लॉट. जो भी मुझे डेटा टाइप कन्वर्ट करना है जैसा डेटा टाइप चाहिए जैसा मैं यूजर से इनपुट चाहती हूँ मैं उसको कन्वर्ट कर सकती हूँ.
Okay. Now come to the R theory part. What is the Python? And we have taken the user input. Now I just want to tell you about the variables. Variables kya hote hain? Variables are nothing but the reserved method location to store the value. This means that when you create a variable, you reserve some space in memory. Basically, हम लोग जैसे ही कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं हम उसके लिए एक स्पेस मेमोरी में अलोकेट कर देते हैं. आप लोग चेक कर सकते हो ये स्पेस क्या होता है मेमोरी में. लाइक मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले रही हूँ, सिंपल एग्जाम्पल. मैंने a इज इक्वल टू 20 लिया, b इज इक्वल टू गो एड यू हब लिया, प्रिंट a कोमा b. अब मुझे ये चेक करना है कि a का जो 20 स्टोर हुआ वो मेमोरी में कहाँ पर स्टोर हुआ. So, उसके लिए मुझे क्या है, एक आईडी फंक्शन होता है. आईडी फंक्शन क्या बताता है, एक्चुअल मेमोरी लोकेशन, आईडी ऑफ ए. ओके, आई जस्ट वांट टू प्रिंट आईडी ऑफ ए. इट इज एक्चुअल मेमोरी लोकेशन. मुझे इसको हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है. सो व्हाट आई नीड टू राइट, हेक्स this bracket, एक bracket missing था ना. You can see this is the hexadecimal address of the particular memory location in the hexadecimal, जहां पे मेरा a variable स्टोर हुआ है. ए वेरिएबल में 20. ए वेरिएबल बेसिकली एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करता है जिसमें वैल्यू क्या है, 20 है. सिमिलरली मैं यही चीज बी के लिए चेक कर सकती हूँ. इन प्लेस ऑफ ए आई एम राइटिंग हियर द कैपिटल बी एंड दिस इज द मेमोरी एड्रेस ऑफ बी इन हेक्साडेसिमल. एंड इफ आई विल डिक्लेयर C is equal to 20 and I want to check the address for the C. Guys, here you can see the interesting fact is like a is equal to 20 and then c also 20. Both when I declare a is equal to 20, it means kya hota hai, 20 ek object ban jata hai jisko a ka point kar raha hai. Ab kya ho raha hai, maine c is equal to again 20 maine kiya to isne check kiya iske paas pehle se 20 object bana hua hai to c usko point karega. So basically a aur c ka memory address kya hoga, same hoga. और बी एक डिफरेंट ऑब्जेक्ट है, उसका मेमोरी एड्रेस अलग होगा. तो यहाँ पे आप देख सकते हो ए का मेमोरी एड्रेस है 0xA68D20 और यही मेरा मेमोरी एड्रेस है सी का. ओके, सो इस तरह से आप लोग चेक कर सकते हैं कि कैसे मेमोरी एड्रेस. सो वी कैन से ए एंड सी आर द इक्वल, दे आर पॉइंटिंग टू द सेम ऑब्जेक्ट. ठीक है, सो आपको ये पता होना चाहिए आप एक वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हैं तो बेसिकली उस टाइम आप क्या क्या काम कर रहे हैं. ओके, एंड दिस इज द असाइनिंग द सिंगल वैल्यू टू द मल्टीपल वेरिएबल्स, एक्स इज इक्वल टू वाई इज इक्वल टू जेड इज इक्वल टू 50. ऑल विल असाइन विद द 50 वैल्यू. ए वेरिएबल नेम कैन नॉट स्टार्ट, देयर आर द सर्टेन रूल्स कि हम वेरिएबल का नेम किस तरह से लिख सकते हैं, वो हर लैंग्वेज में होते हैं. एंड देयर आर द सर्टेन कीवर्ड्स, हमारे पास बहुत सारे कीवर्ड्स होते हैं. यहाँ पे बेसिकली 33 कीवर्ड्स होते हैं अभी हमारे पास पाइथन में. सो वी हैव प्रोवाइडेड अ लिस्ट. ओके, and you can check that also by yourself, like import keyword package and keyword dot key list. Using that function you can check the list of the keywords. इसी article के नीचे comment में किसी ने question पूछा था कि keywords की हम list कैसे देख सकते हैं, उसका मैंने answer नीचे दे रखा है. आप लोग जब इस article को पढ़ते हो तो इसके नीचे
कमेंट कर सकते हो, आपको कोई डाउट आता है उसके आंसर्स आपको मिल जाते हैं। एंड आप लोग बाकी लोगों के कमेंट भी पढ़ो ताकि आपको पता चले कि किस तरह के क्वेश्चंस जनरेट होते हैं। ओके गाइस, एंड आई गॉट ए क्वेश्चन मीनवाइल, आई जस्ट वांट टू रीड इट। मृन्मोय मित्रा इज आस्किंग ए क्वेश्चन, मैम इफ वी टेक कैट टाइप इनपुट then can we change it into the integer type, like change a into integer type? Yes, we can change it as an integer type, but basically there is a no sense to convert a string to integer, because aapne ek string likha my name is this, ab isko aap integer mein convert karoge to iska koi meaning nahi niklega, isliye basically hum log string ko integer mein convert nahi karte. Agar aapne string input, aap input string mein कुछ ऐसा नंबर कुछ ऐसे लेते हैं तो हम उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं। आप कन्वर्जन दोनों टाइप से कर सकते हैं, किधर से भी आप कन्वर्ट कर सकते हैं, बट ये कि उसका कोई मीनिंग निकलना चाहिए। ओके मृन्मोय, नाउ कम टू द पाइथन ऑपरेटर्स। पाइथन ऑपरेटर्स, यू नो देर आर द डिफरेंट ऑपरेटर्स इन एनी लैंग्वेज, किसी भी लैंग्वेज में आप पढ़ते हो बहुत सारे ऑपरेटर्स होते हैं। मैं यहाँ पे कुछ एक जो डिफरेंट ऑपरेटर्स हैं वो आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। अर्थमेटिक ऑपरेटर्स आपको पता है, प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई, यहाँ पे एक डिफरेंट ऑपरेटर है एक्सपोनेंट। एक्सपोनेंट में क्या होता है, डबल स्टार, आपको किसी चीज की पावर लिखनी है, इफ यू वॉन्ट टू राइट लाइक 2 to power 4, देन हाउ कैन यू राइट, यू नीड टू राइट दिस r is equal to 2 then double star and power 4 2 to, it means it is a 2 to power 4. If I'll print the value of r, then it will print the 16. Okay, so basically how to write the power in the Python, it is double star, you can use the double star, and these are the same operators you can use in any language, that is simple addition, multiplication, division. Okay, and then the assignment operators is equals, plus equal, like if a is equal to this, b is equal to this, c is equal to a plus b, and c is equal to plus equal means c is equal to c plus a. Simple assignment means 21 value hum kis mein dal rahe, a variable mein 21 value assign kar rahe. Okay, then come to the comparison operators. Comparison operators में हम लोग क्या करते हैं, basically आपको greater than, less than, equal, not equal, ये conditions check करने हैं, तब हम comparison operators use करते हैं. basically आप जब if condition लिख रहे होते हो तो आपको check करना होता है a equal to b है कि नहीं है, greater than है, less than है, उस case में हम लोग comparison operators use करते हैं. ये हम जब लूप करेंगे तो हम यूज कर लेंगे इनको. यू विल लर्न इफ एल्स कंडीशन फर्दर इन दिस ट्यूटोरियल, राइट? लॉजिकल ऑपरेटर्स, देयर इज एंड और नॉट. लॉजिकल ऑपरेटर्स हम कब यूज करते हैं, जब हमें हमें कंडीशंस देनी है, लाइक हमें ये देखना ए एंड बी, हम मुझे ए में कोई वैल्यू है और बी में कोई वैल्यू है, दोनों चेक करनी है, दोनों ए एंड से पहले कोई कंडीशन है, एंड के बाद कोई कंडीशन है, दोनों कंडीशंस मुझे चेक करनी है, उस केस में मैं क्या करती हूँ, लॉजिकल ऑपरेटर्स यूज करती हूँ. एंड और का मतलब है इधर कोई एक कंडीशन ट्रू हो जाए, नॉट मींस कोई भी कंडीशन, नॉट से के बाद वाली कंडीशन ट्रू नहीं होनी चाहिए. हियर आई एम राइटिंग दिस लाइक एक्स इज इक्वल टू ट्रू, वाई इज इक्वल टू फॉल्स. एक्स एंड वाई इज बेसिकली, एक्स ट्रू है एंड वाई फॉल्स है, तो ये ऑब्वियस सी बात है फॉल्स होगा. X and Y, right? इसी तरह से X और Y, X और Y में से कोई एक true है तो इसका answer आएगा true. And not X, not X means X true है तो उसका output क्या आएगा, false. So basically इस तरह से हम लोग conditions, जब आगे हम loop, if और loops लिखेंगे तब हम conditions में logical operators use कर सकते हैं. Simple example you can see here. And this is the new operator. This is the membership operator. Membership operator में क्या होता है, हम ये चेक करते हैं ये किसी एक पर्टिकुलर चीज से बिलोंग करता है या नहीं करता. लाइक एक्स में कुछ वैल्यूज हैं और मुझे चेक करना है कि ए एक्स के अंदर है. लाइक एक्स में मेरी एक एरे है, एरे आप लोग समझते हो, यहाँ पे हम एरे नहीं बोलते, यहाँ पे लिस्ट होती है हमारे पास. बेसिकली एक एरे मीन्स क्या होता है, कलेक्शन ऑफ डेटा टाइप, डिफरेंट सिमिलर डेटा टाइप भी होते हैं,
सिमिलर डेटा टाइप का हम एरे बोलते हैं। लिस्ट में डिफरेंट टाइप ऑफ डेटा हो सकते हैं, इंटीजर भी हो सकते हैं, स्ट्रिंग भी हो सकते हैं। बेसिकली एक्स इज इक्वल टू ए कॉमा 1, 2, 3, 4 आपके पास वैल्यूज है। अब आपको चेक करना है ए इक्वल टू 3, यानी कि 3 बिलोंग्स टू एक्स, 3x में है या नहीं है। सो ए इन एक्स, ए मीन्स 3 इन एक्स, एक्स मीन्स 1, 2, 3, 4, राइट? इट इज इन साइड द एक्स, सो इट विल प्रिंट द ट्रू। एंड नॉट इन एक्स, इट इज नॉट इन एक्स, इट इज ए फॉल्स, इट इज एक्चुअली एग्जिस्टिंग इन द एक्स। सो बेसिकली हमें मेंबरशिप मीन्स आपको ये चेक करना है, आपके पास एक बंच है और उस बंच में से आपको ले जाके आप एक कंडीशन ले जाओगे, क्या इसमें ये है। लाइक आप मेरे पास अभी 50 स्टूडेंट्स हैं, अब मेरे को ये चेक करना है 50 स्टूडेंट्स में कोई शुभम है क्या। तो अगर शुभम होगा तो यस आ जाएगा, नहीं होगा तो नो आ जाएगा। ओके, सिमिलरली देयर इज आइडेंटिटी ऑपरेटर। आइडेंटिटी ऑपरेटर बहुत इंपॉर्टेंट होता है गाइस। इट इज इवेलुएटेड टू द ट्रू इफ द रेफरेंस प्रेजेंट एट द बोथ साइड्स पॉइंट्स टू द सेम ऑब्जेक्ट। लाइक गाइस मैंने आपको बताया था कि कैसे एक पर्टिकुलर वेरिएबल का एड्रेस निकालते हैं। अगर दो वेरिएबल का एड्रेस सेम आ रहा है, मींस दे आर पॉइंटिंग टू द सेम ऑब्जेक्ट। लाइक आई हैव टेकन एन एग्जांपल हियर, एक्स इज इक्वल टू 20। हियर यू कैन सी द एग्जांपल, लाइक ए इज इक्वल टू 20 एंड सी इज इक्वल टू 20, देन बोथ ए एंड सी आर पॉइंटिंग टू द सेम ऑब्जेक्ट। ठीक है, सो मैं अगर यहाँ पे कंडीशन लिखूंगी प्रिंट इन द ब्रैकेट ए इज बी, ए इज सी, ओके, एंड आई एम राइटिंग वन मोर कंडीशन, ए इज सी ए इज बी। अब ए इज सी में आपको क्या लगेगा, ए और सी में दोनों में 20 वैल्यू है, दोनों का मेमोरी एड्रेस सेम है, दोनों ए के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे हैं, राइट? सो क्या होगा, बेसिकली ए के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे हैं तो वो इज क्या बताएगा आपको, ट्रू आंसर देगा। ओके, सो ए इज सी इज ए ट्रू एंड ए इज बी, बी का मेमोरी एड्रेस अलग है, सी का मेमोरी एड्रेस अलग है, सो इट इज फॉल्स, राइट? गॉट इट? दिस इज द इज ऑपरेटर। आइडेंटिटी ऑपरेटर, बेसिकली आइडेंटिटी ऑपरेटर इज चेक्स कि जो आपका वेरिएबल है इट इज पॉइंटिंग टू द सेम ऑब्जेक्ट और नॉट। गॉट इट? नाउ कम टू द बिटवाइज ऑपरेटर्स। बिटवाइज ऑपरेटर्स क्या करते हैं, जो आप डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में कैलकुलेशंस करते हो, आप एंड ऑपरेशन परफॉर्म कराते हो और ऑपरेशन परफॉर्म कराते हो, आप उसमें लेफ्ट शिफ्ट राइट शिफ्ट निगेशन जो आप बाइनरी नंबर्स पे करते हो, वो सारे ऑपरेशंस आप पाइथन में कर सकते हो यूजिंग दीज सिंबल्स। ओके, आपको दो वैल्यूज में और करना है तो आप एक ये पाइप का यूज करेंगे, एंड करना है तो एंड सिंबल, एंड रिजल्टिंग बिट विल बी वन इफ बोथ बिट्स आर डिफरेंट, अदरवाइज ये एक्सोर ऑपरेशन है एक तरह से। एंड देन द लेफ्ट शिफ्ट राइट शिफ्ट लेफ्ट शिफ्ट और निगेशन। हियर वी हैव गिवन एग्जांपल, यू कैन चेक इट आउट, यू कैन डू दैट, दिस इज द सिंपल कैलकुलेशंस। नाउ कम टू द टाइप्स ऑफ डेटा टाइप्स इन द पाइथन। दीज आर द बेसिक ऑपरेटर्स कीवर्ड्स वी हैव कंप्लीटेड टिल नाउ। आई एम मूविंग टुवर्ड्स द डेटा टाइप्स इन द पाइथन। एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, टाइप फंक्शन विल चेक द व्हाट टाइप ऑफ पर्टिकुलर डेटा। हम लोग कहीं पे भी जब वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं डेटा टाइप नहीं बताते हैं। बेसिकली हमें डेटा टाइप चेक करना है तो हम टाइप फंक्शन का यूज करते हैं। ओके, एंड ये सिंपल हम टाइप फंक्शन को यूज कर सकते हैं। नाउ कमिंग टू द डिफरेंट डेटा टाइप, दो कैटेगरी होते हैं। ब्रॉडली आई क्लासिफाई द डेटा टाइप्स इन द टू कैटेगरी, वन इज इम्यूटेबल एंड अनदर वन इज म्यूटेबल। व्हाट डज मीन इम्यूटेबल और म्यूटेबल? बेसिकली इम्यूटेबल मीन्स वी हैव सम नंबर सम थिंग्स दैट वी कैन नॉट चेंज। लाइक आप नंबर्स हैं, आप एक वेरिएबल में 10 डालते हैं, उसके बाद आप 10 के प्लेस पे
20 नहीं डाल सकते, ए इज इक्वल टू 10 डाला और आपने थोड़ी देर बाद ए इज इक्वल टू 20 डाल दिया, इट मीन्स ए 20 एक अलग से ऑब्जेक्ट बनेगा, 20 10 को रिप्लेस नहीं करेगा, 10 अपनी लोकेशन पे रहेगा, 20 एक नया ऑब्जेक्ट बन जाएगा. सो इट इज इम्यूटेबल, मीन्स वी कैन नॉट चेंज द वैल्यू एट ए पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट. ठीक है, सो नंबर्स में आपके इंटीजर्स, फ्लॉट्स, ये सब आते हैं. स्ट्रिंग्स होती हैं आपके इम्यूटेबल. स्ट्रिंग को एक बार डिक्लेयर आपने कर दिया, दूसरी बार उस स्ट्रिंग में आप ना तो कुछ ऐड कर सकते हैं ना डिलीट कर सकते हैं. आपको कुछ ऐड करना है तो आप एक नई स्ट्रिंग डिक्लेयर करेंगे. ओके, सिमिलरली आपके पास टपल होता है. टपल क्या होता है? कलेक्शन डेटा टाइप. लाइक हम लोग इसको सेपरेट चैप्टर में पढ़ेंगे. बेसिकली आप क्या करते हो इसमें, आप एक जैसे आप इंटीजर्स का कलेक्शन बना रहे हो, इंटीजर फ्लोट का कलेक्शन बना रहे हो, इंटीजर फ्लोट स्ट्रिंग का कलेक्शन, एक कलेक्शन आप बना रहे हो, जैसे आपका एरे बनाते हो. इसमें डिफरेंट डेटा टाइप आप रख सकते हो. एंड बेसिकली टपल में हम लोग एक बार डिक्लेयर हमने टपल कर लिया, हम उसको बाद में चेंज नहीं कर सकते. वी कैन नॉट चेंज द वैल्यूज इनसाइड द टपल, वी कैन नॉट ऐड, वी कैन नॉट डिलीट वैल्यूज इनसाइड द टपल. ओके, now come to the second thing, this is the mutable. Mutable means we can add the more elements, we can delete the elements, we can modify the elements. Okay, similarly here we have list dictionary sets. In detail we will study each and every topic. Okay, so this is basically basics of the Python. And if you till now if you have any question you can ask me right now, otherwise I am moving towards the next topic. And after this class also, if you feel any doubt, any question, you can just comment below this particular article. And what you need to do, एक चीज आपको क्या करनी है, यहाँ पे इसके नीचे कमेंट करना अगर आपको कोई क्वेश्चन आता है. सेकेंड थिंग वॉट यू नीड टू डू, लाइक जिन्होंने अभी तक अपने प्रोफाइल के नीचे डे टू डे एक्टिविटी नहीं लिखी है, तो आपको क्या करना है, आप लॉग इन होते हो, लाइक मैं लॉग इन करती हूँ मेरे अकाउंट से. After the login, you can click to your name, जो भी आपका name होगा यहाँ appear होगा, और यहाँ पे लिखा होगा hello और जो भी आपका नाम होगा, like here I'm, you can see on my screen hello Sharda. You can click to your name, मैं यहाँ पे click करती हूँ. यहाँ पे ये मेरे को मेरी सारे activity दिखाएगा, like कि मेरा account, मेरी wall, recent activity, all questions, all answers. In all questions, you can click here. And here you can see the question which is asked by you, the profile which you have created, वो आपको यहाँ दिखेगी. उस पर आप क्लिक करोगे तो वो ओपन हो जाएगी, उसकी डिटेल्स आपको आप दिखेंगे, और उसके नीचे आंसर का बटन है. आप आंसर के बटन के नीचे इस पर्टिकुलर मॉड्यूल की एक समरी लिखोगे कि आपने क्या पढ़ा इस मॉड्यूल में, क्या आपने गेन किया. बेसिकली those who have completed do not need to write again, and जिन्होंने नहीं लिखा अभी तक वो particular topic का नाम और date और फिर उसके नीचे summary लिखेंगे. Okay, and summary आपकी छोटी होनी चाहिए, summary बड़ी नहीं होनी चाहिए. अगर आपने बड़ी summary लिखी है तो आप उसको please edit कर देना, like you can see that this is the Ritika. And she have created her profile. आप भी जब अपने profile create कर चुके हैं, आपको इस तरह से profile दिखेगी. And below the profile, there is a button of answer and comment. Click over the answer and write date and module name, and then write the summary. And then जब आप second module पढ़ते हैं, फिर से आप यहाँ पे answer पे click करेंगे, और फिर से आप date module लिख के उसका description लिखेंगे. Okay guys, now I'm moving ahead towards the next topic. Meanwhile, I'll check some questions. I got some questions. Nibha is asking a question. Ma'am, in C, we write A is equal to 1 and A is equal to 2, then print A, then output is 2. Ma'am, in Python, what it read 1 or 2? Basically, Nibha, आप एक variable में पहले value 1 डालते हैं, फिर आप value 2 डालते हैं, उसके बाद आप उसको print करते हैं, तो वो last value ही print करेगा. वो variable last ऑब्जेक्ट को पॉइंट करेगा. अगर आपने ए में पहले 10 डाला, ए में फिर 20 डाला और प्रिंट ए आप कर रहे हैं, तो आपको 20 मिलेगा आउटपुट पे.
okay? Sivans is asking, always answer to Ritika's post. No, Sivans, you need to answer to your own profile, below to your own profile, not to the Ritika's profile. I'm just showing a sample. It is not like that. ओके okay? आपको अपने खुद की प्रोफाइल ओपन करनी है, आपको लॉग इन करना है, लॉग इन करके आपका क्वेश्चन माय क्वेश्चंस में जाके आपका क्वेश्चन दिखेगा, उसके नीचे आपको आंसर लिखना है। ये मैंने एक सैंपल दिखाया आपको, किसी की भी प्रोफाइल ओपन कर सकते हैं, पर आपको अपनी खुद की प्रोफाइल ओपन करनी है। ओके मनीष इज आस्किंग वेयर इज मॉड्यूल, व्हाट इज द मॉड्यूल। बेसिकली आपको ऑनलाइन समर ट्रेनिंग का लिंक है आपके पास, I can send you, or you can search from here. Like आप लोग यहाँ पे जाओगे, ऊपर ही ऊपर ये लिंक है, ऑनलाइन समर ट्रेनिंग इन पाइथन मशीन लर्निंग डीप लर्निंग। यू कैन क्लिक हियर, हियर इज द लिस्ट ऑफ आवर ऑल द ट्रेनिंग प्रोग्राम्स। यू कैन गो टू द मशीन लर्निंग विथ पाइथन। आपको कोर्स डिटेल में जाना, आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना, आप ऑलरेडी कर चुके हो। इन मशीन लर्निंग यूजिंग पाइथन कोर्स डिटेल पे आप क्लिक करेंगे, कोर्स डिटेल में ये आपका वही पेज आ जाएगा जहाँ पे आपको स्टेप्स लिखे हुए हैं, एंड इसके नीचे आपके ये मॉड्यूल्स लिखे हैं, पाइथन मॉड्यूल एंड मशीन लर्निंग मॉड्यूल, और इसमें से आपको एक एक टॉपिक कंप्लीट करना है। ओके मनीष, गॉट इट। आई एम ऑल्सो सेंडिंग ऑल टू ऑल ऑफ यू लिंक फ्रॉम वेयर यू कैन सी द all the modules available. Okay, got it the link? Himalaya Rajwani is asking, ma'am, I have joined GoEduHub in 20th April. Before 20th April, some tasks are given. You are assigned this batch to assign to you, and your batch is started today only. So आपका ये 10 days का batch चलेगा, जिसमें आपको daily classes होंगी और जो modules हैं वो आपको खुद से पढ़ने हैं। हर module को पढ़ने के बाद आपको summary लिखनी है, ठीक है? ऐसा नहीं है कि मैं class में पढ़ा रही हूँ, वही module की summary आप लिखोगे, वही पढ़ोगे, आपको उससे आगे के modules भी पढ़ने हैं। आप हर module पहले पढ़कर आएंगे, उसकी summary लिखेंगे, तब आपको जब आप क्लास में अटेंड करेंगे तो आपके डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे। ओके सो दोज हु आर अटेंडिंग दिस क्लास टुडे, दिस इज योर फर्स्ट क्लास, दिस वी आर स्टार्टेड दिस बैच टुडे ओनली। देयर वाज द अनदर बैच वी स्टार्टेड यस्टरडे, दैट इज द 5:30 टू 7:37, एंड योर बैच इज टुडेज बैच। अगर आपने कल की क्लास अटेंड की है फिर भी आप इस क्लास को अटेंड कर रहे हैं, सो इट इज नॉट फॉर यू। जिसने कल की क्लास अटेंड किया उनका इवनिंग में दूसरी क्लास होगी, वो 5:30 पे होगी, ठीक है ना? एंड बेसिकली हमने उन्हीं को इन्विटेशन भेजा है जो अटेंड नहीं कर पाए थे। बेसिकली हमारे पास बहुत सारी एप्लीकेशन आई थी, सो हमने एक ये सेकेंड बैच स्टार्ट किया उसके लिए। ओके एंड इन केस अगर आप में से किसी ने कल अटेंड किया है तो वो इवनिंग वाले बैच में ही रहे, इस बैच से अपना रजिस्ट्रेशन आप मुझे भेज देना डिटेल्स, ठीक है? एंड गरिमा मोदी इज आस्किंग व्हाट अबाउट द असाइनमेंट। अभी मैं टॉपिक्स पढ़ा रही हूँ, आफ्टर द टॉपिक्स यू विल गेट ए असाइनमेंट। डेटा टाइप इन पाइथन आर द बेसिकली क्लासेस। यस बेसिकली आरती, इन द पाइथन वी हैव क्लासेस, वी हैव एवरीथिंग इन फॉर्म ऑफ ऑब्जेक्ट एंड क्लास। Okay, so now I'm going to start the next topic, that is the Python conditions, how to write the Python conditions, Python में हम लोग कैसे conditions लिखते हैं। Okay, so basically किसी भी language में आपको कोई conditions check करनी हो तो आप if else का use करते हो। Basically we are using the condition decision making with the help of if else. Here also we use the if else and like in the C, if you write the if else, what you will do if some condition and then the curly braces, and inside the curly braces you write some code, right? हम लोग ऐसे ही करते हैं। If A greater than B
और फिर आप लोग क्या करते हैं, एक कर्ली ब्रेसेस, और कर्ली ब्रेसेस के अंदर कुछ कोड होता है जो हमारा इफ के अंदर का कोड है, ठीक है। ये कंडीशन ट्रू होगी तो ये कर्ली ब्रेसेस का कोड एग्जीक्यूट होगा, बट इन पाइथन वी डू नॉट हैव कर्ली ब्रेसेस। सो बेसिकली पहली चीज, हमारे पास कर्ली ब्रेसेस नहीं है, वी डू नॉट हैव कर्ली ब्रेसेस इन पाइथन। सो इन प्लेस ऑफ कर्ली ब्रेसेस हियर वी हैव इंडेंटेशन। इंडेंटेशन इज ए न्यू थिंग फॉर यू गाइस, इफ यू ऑलरेडी नो देन इट इज ओके, बट बहुत सारे लोग जो पाइथन को पहली बार पढ़ रहे हैं, आपके लिए इंडेंटेशन नया होता है। इंडेंटेशन बेसिकली क्या होता है, ब्लॉक ऑफ कोड को अलग करता है। बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इफ, फिर एक कंडीशन, और इसके अंदर जो कोड लिखेंगे उसका एक ब्लॉक बनाएंगे। अब उस ब्लॉक को हम लोग सेपरेट कैसे करें, जब हम कर्ली ब्रेसेस नहीं लिख रहे हैं तो हमें कैसे पता है कि वो इफ के अंदर का है। उसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग इफ कंडीशन एंड देन जितने भी स्टेटमेंट आपको इफ के अंदर लिखने हैं, आप एक टैब देंगे या आप स्पेस देंगे। लाइक यहाँ पर मैं लिखना चाहती हूँ प्रिंट ए। अब मेरे को इस इफ के अंदर जितने स्टेटमेंट लिखने हैं वो सारे इसी लेवल पे लिखने हैं। जैसे मेरा ये प्रिंट है, इसी लेवल पे मैं सारे स्टेटमेंट्स लिखूंगी जब तक मैं इफ के अंदर कोड लिखूंगी। जब मैं इफ से बाहर आना चाहती हूँ तो मैं एक बैक स्पेस दूंगी और यहाँ से इफ के लेवल से कोड लिखना स्टार्ट कर दूंगी। एंड एक कंडीशन होती है इफ के अंदर, आप कैसे मुझे पता है कि कंडीशन खत्म हो गई, जब कंडीशन खत्म होती है तो मैं यहाँ पे एक कॉलन लिखती हूँ, कॉलन ऑपरेटर। कॉलन ऑपरेटर ये बताता है कि इफ के बाद आपने कंडीशन कंप्लीट कर दी है, इसके कंटिन्यूस में अब नीचे जो इफ का जो कोड है वो इंडेंटेड कोड जो है वो इफ का कोड है। ओके, सो बेसिकली इंडेंटेशन के टाइम आपको दो चीजें ध्यान रखनी है, आपको आपको या तो आप इक्वल नंबर ऑफ टैब्स देंगे या आप इक्वल नंबर ऑफ स्पेसेस देंगे, ठीक है। एंड आप कोई भी कंडीशन है वो खत्म करनी है आपको, तो उसके बाद आपको कॉलन लगाना। ओके, हियर आई एम डिक्लेयरिंग द वैल्यू टू द ए। लाइक मैंने क्या दिया, ए इज इक्वल टू 20 एंड बी इज इक्वल टू 10। ओके, नाउ आई एम एग्जीक्यूटिंग दिस। बेसिकली ए 20 है, बी 10 है। इफ ए ग्रेटर देन बी, ऑब्वियसली इट इज ट्रू, ए बी से बड़ा है, देन व्हाट, इट विल गो इनसाइड द इफ ब्लॉक। इफ ब्लॉक में ये दो प्रिंट स्टेटमेंट है, ठीक है, तो प्रिंट ए मीन्स ए की वैल्यू प्रिंट कर देगा, प्रिंट डबल कोट्स में जो भी है वो एज इट इज प्रिंट हो जाएगा। ओके, दिस इज द सिंपल इफ कंडीशन। इफ के साथ जब तक आपको इफ के अंदर कुछ भी लिखना है, लाइक प्रिंट इनसाइड इफ, अब ये तीनों लाइनें जो हैं वो इफ के अंदर है, ठीक है। जब मेरा ए ग्रेटर, व्हेन ए ग्रेटर देन बी, देन इट विल एग्जीक्यूट ऑल थ्री स्टेटमेंट। नाउ आई वॉन्ट टू गो आउट ऑफ द इफ, इफ से मुझे बाहर जाना है, एंटर एंड बैक, आई प्रेस बैक स्पेस, बैक स्पेस मुझे इफ के लेवल पे ले जाएगा, प्रिंट आउटसाइड कंडीशन। जस्ट ए सेकेंड गाइस, आई एम कनेक्टिंग माई चार्जर। ओके, दिस इज लाइक दिस, हियर आई एम राइटिंग सम कोड इनसाइड द इफ एंड सम इज आउटसाइड द इफ। अगर मैं ए की वैल्यू टू बी की वैल्यू 100 कर देती हूँ तो ये क्या होगा, इफ के अंदर जाएगा ही नहीं, और जो इफ से बाहर है वो कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा। ओके, सो दिस इज द सिंपल ब्लॉक। नाउ वी आर कमिंग टू द कंडीशंस।
लाइक बिफोर स्टार्टिंग डिसीजन वी शुड नो अबाउट द इंडेंटेशन. यू कैन रीड दिस, जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया. एंड डिसीजन मेकिंग क्या होता है, आपको कुछ कंडीशंस चेक करनी है, किसी चीज के इक्वल है, ग्रेटर है, लेस देन है, नॉट इक्वल है, लेस देन इक्वल है, ग्रेटर देन इक्वल है, इस तरह की कंडीशंस हमें चेक करनी है. सो व्हाट वी नीड टू डू, वी नीड टू राइट सम कंडीशंस, इफ एल्स एंड एल्स इफ, जो आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में होता है. यहाँ पे इन प्लेस ऑफ एल्स इफ वी हैव एलिफ, ओके, एंड वी हैव नेस्टेड इफ, सो वी कैन यूज ऑल थ्री. नाउ कम टू दिस, इफ If के अंदर आप जो कंडीशन लिखते हैं, इफ इट इज ए ट्रू देन इट विल गो इन साइड द बॉडी ऑफ इफ, यानी कि जो ब्लॉक आपने इफ के अंदर लिखा वो एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज इट विल गो आउटसाइड ऑफ द इफ एंड जो बाहर के स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होंगे. एंड इफ के साथ हम हमेशा एल्स लिखते हैं. एल्स का मीनिंग क्या होता है, अगर मेरा ये एक्सप्रेशन ट्रू नहीं हुआ तो ये डायरेक्टली एल्स में आ जाएगा और एल्स के अंदर जो स्टेटमेंट लिखे हैं वो एग्जीक्यूट हो जाएंगे. सिंपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में होता है. I'm coming to the some questions. I got some questions. If possible, one hour class every day. No, Kanika, it is not a one class, 1 hour class. It is daily, at least one and half, and it may extend till the near to 2 hours. Okay. And all of you, please listen to me. You need to attend all the classes compulsory, regularly. Otherwise, you won't get a certificate. You need to attend all the 10 classes and you need to complete all the modules. You need to write day-to-day activity for all the chapters that we have included in the curriculum. After that, we will check your daily activity and your class attendance. Then we will issue a certificate to you. Okay, so don't take it lightly. Basically, it is a opportunity for you guys to learn the things. अभी आपके पास बहुत time है and आपके लिए हमने ये course free launch किया है. This is you are the luckiest person कि आप लोगों को ये batch free मिला है. Otherwise, you need to pay for this. Okay, so basically utilize this time and आप लोग ढंग से इसको पढ़ो and regularly चीजें complete करो. आपको एक एक मॉड्यूल की एक्टिविटी लिखनी है और एक एक मॉड्यूल को केयरफुली पढ़ना है. इसका कंटेंट जो बना हुआ है बहुत ही अच्छे लेवल से कंटेंट बना हुआ है. ओके, एंड कोई भी डाउट आता है यू कैन आस्क मी. नाउ आई एम कमिंग टू द इफ एल्स इफ एल्स. बेसिकली मल्टीपल कंडीशंस जब आपको चेक करनी होती हैं तो आप एलिफ यूज करते हो. हियर इन द पाइथन एल्स इफ नहीं होता, देयर इज नो एल्स इफ. इन प्लेस ऑफ एल्स इफ वी हैव एलिफ, ई एल आई एफ. सो बेसिकली इफ एक्सप्रेशन स्टेटमेंट, एलिफ एक्सप्रेशन स्टेटमेंट, एलिफ एक्सप्रेशन स्टेटमेंट. लाइक अगर मेरी फर्स्ट कंडीशन ट्रू हो जाती है तो मैं नीचे की कोई भी कंडीशन चेक नहीं होती. अगर मेरी फर्स्ट कंडीशन फॉल्स है तो ये सेकंड कंडीशन एलिफ की कंडीशन में जाएगा और उसको वो कंडीशन ट्रू है तो एग्जीक्यूट हो जाएगा, बाकी कंडीशन नहीं है. ये भी फॉल्स है तो थर्ड कंडीशन चेक करेगा, अगर वो थर्ड ट्रू है तो नीचे का एग्जीक्यूट. थर्ड भी फॉल्स है तो एल्स एग्जीक्यूट हो जाएगा. ओके, एंड व्हाट इज द नेस्टेड इफ, इफ इनसाइड द इफ. मेरे को एक कंडीशन चेक करनी है, एक इफ कंडीशन लिखनी है, इफ ए ग्रेटर देन 10, और आगे जाके मुझे ए ग्रेटर देन 10 है और मुझे ये चेक करना ए लेस देन 100. सो पहले ये मेरा ये इंश्योर होना चाहिए ए ग्रेटर देन 10 है, देन उसके अंदर मैं एक और कंडीशन लिखूंगी इफ ए लेस देन 100. सो मैं दो कंडीशन एक साथ चेक करना चाहती हूँ और इसके साथ भी कंडीशन क्या, पहली कंडीशन ट्रू होगी तभी दूसरी कंडीशन चेक होगी. सो इस तरह से मुझे नेस्टेड इफ लिख सकती हूँ. और इफ के अंदर मैं लॉजिकल ऑपरेटर्स भी लगा सकती हूँ, एंड ऑपरेटर, लाइक इफ एक्सप्रेशन 1 एंड एक्सप्रेशन 2, यानी दोनों एक्सप्रेशन ट्रू होंगे तभी वो कंडीशन एग्जीक्यूट होगी, तभी वो इफ के अंदर जाएगा. इफ एल्स स्टेटमेंट, हियर यू कैन सी द सिंपल एग्जांपल, यू कैन सी एट योर सिस्टम आल्सो, लाइक This is the simple example. एक if else का example मैंने भी लिखा था और we can take from our website.
सिंपल, आप यूजर्स इनपुट ले रहे हो, एक यूजर्स इनपुट ए की वैल्यू ली, लाइक मैंने क्या ली 100, ओके. अब मैंने बी की वैल्यू ली 200, ओके. इट इज आस्किंग इफ बी ग्रेटर देन ए, ऑब्वियसली इट इज ए ट्रू. बी ग्रेटर देन ए देन इट विल एग्जीक्यूट दिस स्टेटमेंट प्रिंट बी इज ग्रेटर. अगर ये मेरा बी छोटा होता तो ये एल्स स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाता. तो ये सिंपल इफ एल्स है. सिमिलरली आपको एक से ज्यादा कंडीशन चेक करनी है, लाइक बी ग्रेटर देन ए. अब मेरे को ये देखना है कि एक तो मैंने ये कंडीशन चेक करनी है बी ग्रेटर देन ए, एंड एक और कंडीशन चेक करनी है कि जब बी ए के बराबर हो जाता है तो मुझे दूसरी चीज प्रिंट करनी है. एल एफ बी इक्वल इक्वल्स टू ए कॉलन प्रिंट. आई एम कमिंग टू योर क्वेश्चन, जस्ट गाइज पार्क योर क्वेश्चन. So, ये क्या होगा, पहले ये कंडीशन चेक करेगा, अगर ये ट्रू है तो नीचे की कंडीशंस चेक नहीं होंगी. अगर ये फॉल्स है तो ये सेकंड कंडीशन चेक करेगा, और ये भी फॉल्स है तो ये एल्स प्रिंट हो जाएगा. सो दिस इज द मल्टीपल कंडीशंस आपको चेक करनी है, तो एलएफ यूज कर सकते हो. ओके, नेस्टेड इफ आप इसमें से देख सकते हो. सिंपल से एग्जाम्पल वी हैव टेकन, लाइक we are taking a x as an input, if x greater than 50 print the x is greater than 50, and ek aur condition hum if ke andar if check kar rahe hain, ye inside if else hain aur ye mere outside if else hain. So sabse pehle agar main andar chali gayi x greater than 100 ye true hai to ye execute ho jayega, else execute nahi hoga, hum bahar aa jayenge is if se. Okay, so this is the simple else if conditions, how to write the else if conditions in Python. Okay, now I'm coming to your questions. Ma'am, how to use conditional operator in Python? Conditional operators, जैसे मैंने अभी use किए case of like a greater than b, a less than b. तो आपको जब आपको कोई conditions check करनी है तो आप if else के साथ conditional operators use कर सकते हो. If के अंदर, if के साथ मैंने यहाँ पे condition लिखी a greater than b, b greater than a, a equal equals to b, इस तरह से ये मेरे conditional operators हैं. ये conditional operators का example है. Okay? So clear how to write the if else conditions. Now come to the third module. I'll explain the basic concept. After that, आप लोगों को कोई डाउट, आपने पहले चैप्टर पढ़ा है उसमें कुछ भी डाउट्स आपको आए आप उससे पूछ सकते हो. उसके बाद मैं आपको एक असाइनमेंट दे दूंगी. ओके, लूप्स इन पाइथन. नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट द थर्ड टॉपिक, दैट इज द लूप्स इन द पाइथन. बेसिकली लूप्स क्या होते हैं, आपको किसी भी लैंग्वेज में लूप लिखना है तो लूप का मीनिंग ये होता है कि आप किसी भी चीज को एक पर्टिकुलर कोड को सर्टेन टाइम्स ऑफ लाइक 5 टाइम 10 टाइम आप उसको एग्जीक्यूट करना चाहते हो. सो बेसिकली डिफरेंट काइंड ऑफ लूप्स होते हैं हमारे पास. इफ लूप, फॉर लूप होता है, व्हाइल लूप होता है, नेस्टेड लूप्स होते हैं. सो सबसे इंपॉर्टेंट है पाइथन में फॉर लूप. फॉर लूप लिखने का स्ट्रक्चर थोड़ा सा डिफरेंट होता है. कैसे होता है डिफरेंट पाइथन में, हम लोग सिंपली कैसे फॉर लूप लिखते हैं मैं आपको समझाती हूँ अभी. Like before the getting started with the for loop, first we need to know a function that is called the range. Here we have a function range. एक function होता है हमारे पास range. ठीक है, अब हमने range में एक value देनी होती है. Suppose मैंने range में value दी 5 value दी तो ये क्या है, ये 0 से 5 तक की एक range है. मतलब 5 वैल्यूज ये हमें देगा. 5 वैल्यूज कैसे देगा ये हमें, ये हमें वैल्यू देगा 0, 1, 2, 3, 4, एक सीक्वेंस. ठीक है, अब अगर मैं रेंज में 2 पैरामीटर देती हूँ, बाय डिफॉल्ट मैंने केवल 5 दिया. 5 मींस बाय डिफॉल्ट इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 0 एंड इट विल गो टिल द 5 एंड
it is incrementing by 1. Okay, so 5 means it is starting from 0, 0, then increment by 1, 1, 2, 3, 4, and 5 se kam tak chalega hai. Before the 5, 5 is not inclusive. So default start is 0 and default increment decrement is 1, increment of 1. Now I'm going to write two parameters inside the range like 0, 5. Like 1, 5. What does it mean? It means it is starting from 1. I have first parameter is start parameter. And it will go till the 5. 1, 2, 3, 4. Till the 5. Like 5 is not included. Or aapne increment decrement kuch nahi diya. To ye default ek ka increment lega. Okay. Similarly, if I'll give the three parameters. Like 1, 5, 2. And in place of 5 here, I'm giving 7. So what it does mean, it is starting from 1 and taking the difference of 2. Then it will give the 3. Then it will give the 5. Yeh mujhe 3 values dega, 2-2 ka difference. First parameter is start parameter. Middle parameter is condition, jahan tak mujhe jana hai. And last parameter is increment decrement. So basically, 3 parameter deti hu matlab. And agar main 2 parameter deti hu, to first parameter is start and second parameter is condition, limit. And by default increment by 1. And if I'm giving only the 1 parameter, then it is the limit and start parameter is 0 and end increment is 1. Okay. So this is the simple range function we should know before the for loop. Now I'm going to write a for loop. How to write a for loop in the Python? Simply, I'm writing a loop for. I is a variable. You can take any variable name, A, B, C, D, whatever you variable. I, in is a membership operator in range. What it will print, basically I is a variable. This is the syntax of the for loop. For I in range 5. I in range 5 means it will generate range means 5 means it will generate the 5 values from starting from 0 and increment by 1. 0, 1, 2, 3, 4. So first it is taking the first I is a 0 and it will print 0. Then it will increment the I by 1. Then it will go to the 1. Then it is 1, 2, 3, 4, kind of this. Is tarah se hamara loop chalta hai. Aap ek parameter de rahe ho. Ab main similarly dusra loop likhungi jisme main do parameters dungi. I'm just editing this code only. 1, 5. What does mean? It is starting from the 5, 1 and it will go till the 5 or ek ek ka increment. आप जब भी कोई लूप लिखते हैं आपको तीन चीजें लिखनी होती हैं एक इनिशियलाइजेशन होता है एक कंडीशन होती है और एक आपका इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होता है सो आप पाइथन में कैसे करते हैं ये चीजें इसके लिए आपके पास रेंज फंक्शन होता है ठीक है और ये फॉर लूप लिखने का मेथड होता है अब मैं यहां पे क्या तीन पैरामीटर्स देती हूं 1, 5, 2 देन व्हाट आउटपुट विल अपीयर 1 and 3. Okay. This is the simple for loop. How to write a for loop in the Python. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने एक operator colon use किया. Colon means इस for के अंदर के सारी चीजें मैंने लिख दी. अब इसके नीचे के block से start हो गया. Block यहाँ पे देखो curly braces नहीं है. यहाँ पे जो Jupyter ID है वो automatically indentation दे देता है.
आपको जरूरत नहीं है, बट आप सिंपल किसी फाइल में कोड लिखोगे तो वहां पे आपको खुद डिफाइन करना पड़ेगा इंडेंटेशन. ओके, सो दिस इज द सिंपल लूप. एंड ये लूप कब खत्म होता है? जब मैं इस इंडेंटेशन से बाहर आ जाती हूँ, यानी मैं बैक स्पेस प्रेस कर देती हूँ, यानी कि प्रिंट आउट ऑफ लूप. कुछ भी लिख सकते हो आप इसमें, मैं एक सिंपल सा स्टेटमेंट लिख रही हूँ. अब ये लूप के अंदर है और जब ये हम लूप से बाहर आ जाते हैं तो जो इसके इक्वल लेवल पे स्टेटमेंट लिखे हैं वो सारे एग्जीक्यूट हो जाएंगे. एंड कॉलन मीन्स फोर के साथ जो कंडीशन लिखनी थी वो एंड हो गई, इसके बाद ब्लॉक स्टार्ट हो रहा है. दिस इज द सिंपल फोर लूप. अब इसी तरह से हम डिक्रीमेंटिंग भी लिख सकते हैं. मीन वाइल आई विल चेक क्वेश्चन. मैम हाउ टू डिक्रीमेंट इन लूप? ओके कैसे? आई एम जस्ट टेलिंग एट हिमांशी मैम, हियर वी डू नॉट हैव टू यूज एंड ऑफ लाइन. या वी डू नॉट नीड टू यूज द एंड ऑफ लाइन. ओके हिमांशी, अभी मैं आपको एक डिक्रीमेंटिंग लूप का एग्जाम्पल देती हूँ. डिक्रीमेंटिंग लूप में हम लोग क्या करेंगे? बेसिकली हम इसी तरह से एक लूप लिखेंगे, फोर आई इन रेंज. अब आपको कोई चीज डिक्रीमेंट करानी है, ऑब्वियसली ऑब्वियसली बात है कि आपको पहले एक वैल्यू, बड़ी वैल्यू से स्टार्ट करना पड़ेगा. आफ्टर दैट हम उसको डिक्रीमेंट करते करते कम वैल्यू तक लाए. इंक्रीमेंटिंग में क्या होता है, आप एक छोटी वैल्यू से स्टार्ट करते हैं, आप उसको इंक्रीज करते जाते हैं. डिक्रीमेंट में क्या होता है, आप एक बड़ी वैल्यू से स्टार्ट करेंगे, आप उसको डिक्रीज करते जाएंगे. सो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगी, स्टार्ट पॉइंट क्या होगा मेरा, 5 कॉमा, सपोज मुझे 0 तक जाना है, कॉमा -1, एक एक का मुझे डिक्रीमेंट करना है, कॉलन, हियर आई विल प्रिंट आई, ये लूप के अंदर है और नाउ आई एम गोइंग टू एग्जीक्यूट इट. लाइक 5 से वैल्यू स्टार्ट हुई, आई की वैल्यू पहले 5 होगी, फिर -1 का डिक्रीमेंट है तो 4, 3, 2, 1, और जब 0 होगी तो 0, 0 से छोटा नहीं है, 0 मतलब 0, 0 से बड़ा नहीं है, सो बेसिकली यहाँ पे लूप ब्रेक हो जाएगा. सो 5, 4, 3, 2, 1. ओके, सो कैन यू प्लीज एक्सप्लेन मी फॉर द लूप विथ 3 पैरामीटर्स? जया इज आस्किंग. ओके जया, 3 पैरामीटर्स, आई थिंक रेंज में जो 3 पैरामीटर्स हैं वो आपको चाहिए, लाइक दिस वन. हियर वी हैव 3 पैरामीटर्स. 3 पैरामीटर्स मीन्स फर्स्ट पैरामीटर इज स्टार्ट फ्रॉम वेयर वी शुड इनिशियलाइज द लूप. 1, वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम 1. In the middle parameter is a condition. कहाँ तक लूप चलेगा? Till what value loop will be executed? Till 5. And then third parameter is increment or decrement. Here we have written 2. 2 means it is an increment by 2. So what is happening here? I print I. I is 1, 2, 3. Like this. So first I is 1. Then it will increment by 2. 1 में आप 2 ऐड करोगे तो क्या होगा, 3. So next time it is a 3 and it will check 3 is less than 5. Okay? And similarly after the 3 it will increment to the 5, but 5 is not less than 5. So loop will be terminated. Okay? So this is the simple for loop. And this is below is decrementing loop. Okay. Kanika is asking, can you take 1 hour class in morning? No, Kanika, it won't possible. Batch time would be the same. If you are comfortable, you can join the same batch. And it is not possible for you, then you can drop this. Okay. And the class time will be the same.
I cannot sit the class time because I have other schedules also. Okay, Jaya, got it? So this is the loop. How to write the loop? We can come into our loop chapter. अभी मैंने आपको explain किया. अब आप इस article से पूरी चीजें revise कर सकते हैं. एक-एक चीज हम पढ़ सकते हैं इससे. Just a second. ओके सो फोर लूप मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है. यहाँ पे कुछ लूप्स के एग्जांपल हैं, बट ये अभी लिस्ट के एग्जांपल हैं, तो अभी आपको लिस्ट समझ नहीं आएगी थोड़ी सी. किसी ने पूछा भी था अभी एक क्वेश्चन, आई थिंक लिस्ट के बारे में. आई कम टू दैट क्वेश्चन. Okay guys, so these are the simple examples of the loop. Here we have taken a list. जब हम लिस्ट पढ़ लेंगे तो हमें ये चीजें भी थोड़ी समझ में आ जाएंगी. अभी जो मैंने सिंपल लूप आपको समझाया है वो आपको समझ आना चाहिए. रेंज फंक्शन, विद द हेल्प ऑफ रेंज फंक्शन, यहाँ पे पूरा रेंज फंक्शन डिफाइन किया हुआ है और ये एक एग्जाम्पल लिया हुआ है रेंज फंक्शन. ओके and you can check it out. For loop with else statement, for loop को हम else के साथ भी लिख सकते हैं. Else हमारा always execute होएगा. एक syntax होता है Python में nested loop. What does mean nested loop? Loop inside the loop. जब हमें एक loop के अंदर दूसरा loop लिखना है, तो हम nested loop लिखते हैं. Okay? For I in range. And for j in range and print i j, इसमें क्या होगा basically? एक like मैं आपको एक example बताती हूँ. यहाँ पे हम एक और loop लिखते हैं for j in range. Print j is equal to j. What going to happen here? Here you can see I in range. पहला लूप मेरा I का है जो 5 से स्टार्ट हो रहा है. I की वैल्यू क्या है? 5. And ये लूप के अंदर है तो ये लूप एक बार कंप्लीट होएगा पूरा, यानी जे मेरा 5 बार चलेगा. जे की वैल्यू पहले 0, 1, 2, 3, 4, एक बार जे का लूप कंप्लीट हो जाएगा. ओके एंड देन मेरा अगेन आई की वैल्यू इंक्रीज होगी. आई की वैल्यू 5 की बजाय अब क्या होगी? 4. एंड देन वंस मोर दिस इनसाइड लूप विल बी कंप्लीटेड, क्योंकि ये 4 के अंदर है. ये पूरा एक बार कंप्लीट होगा तभी कर्सर इससे बाहर जाके दोबारा मूव करेगा. ओके सो दिस इज द नेस्टेड लूप, लूप इनसाइड द लूप. कैसे हम लोग लिखते हैं? नाउ कम टू द व्हाइल लूप. अब मैं आपको एक व्हाइल लूप का सिंटेक्स बताती हूँ. ओके सो बेसिकली व्हाइल लूप क्या होता है? आपका एक स्टार्ट पोजीशन होती है. व्हाइल लूप जस्ट सिमिलर टू सी लैंग्वेज होता है. यहाँ पे कोई डिफरेंट सिंटेक्स नहीं होता है. ज्यादा हम फॉर लूप को ज्यादा यूज करते हैं, बाकी आप कोई भी यूज कर सकते हैं. व्हाइल लूप में क्या होगा? एक इनिशियलाइजेशन होगा लाइक आई इज इक्वल टू 5. व्हाइल आई लेस देन 10. I is equal to I plus 1. Print I.
What's going to happen here? IQ value 5 होगी, then it will check 5 less than 10. Yes, it is true. And I is incremented by 1. 5 plus 1 is equal to 6. Print 6. Then again it will go to the 6 less than 10. Yes, I is incremented by 1 plus 1. 7. इस तरह से ये मेरा 5 बार ये लूप चलेगा. तो सिंपल वाइल में हमने क्या किया, ये हमारी कंडीशन है I less than 10. I is equal to 5, ये हमारा इनिशियलाइजेशन है और इसके अंदर हम लोग इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट जो भी हमको देना वो हम डिफाइन करते हैं. ओके, सो दिस इज द बेसिकली व्हाइल लूप इन द पाइथन. ओके गाइस, वन मोर थिंग, देयर आर द थ्री स्टेटमेंट्स कंट्रोल लूप कंट्रोल स्टेटमेंट. तीन स्टेटमेंट होते हैं आपके पास लूप के, एक पास होता है, एक कंटिन्यू होता है, एक ब्रेक होता है. ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं. ब्रेक का मतलब क्या होता है, आपको किसी लूप को बीच में रोकना है तो आप उसको ब्रेक लिख देते हैं. आपको कंटिन्यू का मतलब क्या होता है, आपको एक पर्टिकुलर कंडीशन पे उसको पास करा देना है. पर्टिकुलर कंडीशन जब आए तो उसके नीचे के स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होंगे, फिर से लूप का इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट जो था वो स्टार्टिंग से चालू हो जाएगा. एंड पास का मीनिंग क्या होता है, आप एम्प्टी लूप चलाना चाहते हैं, आप एम्प्टी कंडीशन रखना चाहते हैं, तब आप पास यूज करते हैं. आई विल टेल यू द एग्जांपल्स, लाइक दिस इज द सिंपल एग्जांपल. आई एम टेकिंग द सेम एग्जांपल एंड आई विल एक्सप्लेन इट. वी वांट टू टेक अ यूजर इनपुट दैट इज द 10. Need to write the user input 10. Okay. Then what's going to happen here? 10 converted to integer. B is equal to 5. I is equal to 0. I is equal to 0. 0 less than equal to 10. Right? 0 10 se pada hai. I is equal to I plus 1. So I mera 0 se kya ho gaya? 1. If 1 greater than B. 1 5 से बड़ा नहीं है, नहीं है, सो क्या होगा, मेरा ये लूप चलता रहेगा. फिर से हम अंदर जाएंगे या हम लोग यहाँ पे प्रिंट भी कर सकते हैं, प्रिंट. सो आपको क्लियर हो जाएगा, प्रिंट आई लाइक आई एम टेकिंग द सेम वैल्यू 10 एंड हाउ इट इज गोइंग टू हैपन. ये 6 तक चेक करता रहेगा. आई की वैल्यू जब 5 होगी, इंक्रीज हो रही है 111. आई की वैल्यू जब 5 होगी, 5 लेस देन इक्वल टू 5 है, ट्रू. 5 प्लस 1 इज इक्वल टू 6 एंड 6 ग्रेटर देन 6. 6 6 से बड़ा नहीं है तो क्या होगा, ये मेरा लूप ब्रेक हो जाएगा. 6 के बाद मेरा लूप नहीं चलेगा. ये 5 तक लूप चलेगा, ये 6 तो मैंने लास्ट में i की वैल्यू प्रिंट कराई है वो आया. सॉरी कॉमा, आई नीड टू राइट अ कॉमा. वन टू थ्री फोर फाइव एंड i इज इक्वल टू 6. लास्ट वैल्यू ऑफ i इज 6. सो बेसिकली ब्रेक मीन्स जब मेरी i की वैल्यू 6 या 6 से बड़ी होगी उसके बाद लूप से हम बाहर आ जाएंगे. तो आप एक पर्टिकुलर कंडीशन पे उसके बाद लूप नहीं चलाना चाहते हैं, लूप से बाहर आना चाहते हैं, तो आप ब्रेक यूज कर सकते हैं. कंटिन्यू क्या होगा, कंटिन्यू का मतलब ये होगा, यहाँ मैं ब्रेक की जगह आप कंटिन्यू लिख देती हूँ. ठीक है, यहाँ मैंने क्या लिखा 10. अब क्या होगा, आई की वैल्यू जब मेरी 5 होगी या मतलब 5 से 6, 6 या 6 से बड़ी होगी तो क्या होगा, ये लूप कंटिन्यू हो जाएगा, उसके नीचे के स्टेटमेंट प्रिंट नहीं होंगे.
यानी कि 5 के बाद हमारी वैल्यूज प्रिंट नहीं होंगे, बट लूप पूरा चलेगा, ऊपर की चीजें सारी चलेंगी, बट कंटिन्यू के नीचे जो लिखा है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा. ओके, सो आफ्टर द कंटिन्यू जो स्टेटमेंट लिखा है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा, बट लूप पूरा चलेगा. यहाँ पे देखो 1 2 3 4 5 और आई की वैल्यू 11 हो गई लास्ट में, यानी कि लूप आपका कंप्लीट चला. ओके, एंड सिमिलरली वी हैव थर्ड कंट्रोल स्टेटमेंट, दैट इज द पास. पास क्या करता है, आपको कोई कंडीशन में पास कराना है, एम्प्टी कंडीशन में. यहाँ पे एग्जांपल्स भी बहुत अच्छे से दिए हुए हैं, लाइक ये एक मेरी वैल्यूज है, इन वैल्यूज में मुझे क्या करना है, मुझे जब इवन नंबर आता है तो प्रिंट नहीं कराना, उसके अलावा ओड नंबर में मेरे को प्रिंट कराना है. सो मैं उस पर्टिकुलर कंडीशन को पास करा देती हूँ. मींस जब मेरा नंबर 2 से डिवाइड होकर रिमाइंडर 0 आता है, उस कंडीशन में मुझे कुछ नहीं लिखना, बाकी कंडीशन में मुझे उसकी वैल्यू प्रिंट करानी है. तो जब जब मेरे इवन नंबर्स आएंगे तो इसमें इफ में ट्रू हो जाएगा, यानी इफ में मुझे कुछ नहीं करना, और आगे जब इवन नंबर नहीं होंगे तो ये प्रिंट हो जाएंगे. सो जब आपको कोई एम्प्टी कंडीशन रखनी हो तब आप पास यूज करते हो. ओके, सो दीज आर द कंट्रोल स्टेटमेंट्स इन द लूप. ओके गाइस, सो टिल नाउ आई हैव ट्राइड टू कवर द 3 टॉपिक्स. यू कैन आस्क मी एनी क्वेश्चन इफ यू हैव. ओके, आई एम हैप्पी टू एड्रेस योर क्वेश्चंस. ओके गाइस, fire your questions now. You got everything? And after that, these 3 topics, you need to complete assignment. I'm sending you a link. Guys, please note it down. This link I'm sending to all of you. Please note it down. Aap apne system mein save kar sakte ho. Okay? So, I'm sending this link. Aap sab log isi cheez ko, isi link ko, सेव करके इसमें जो असाइनमेंट्स इसको ओपन करोगे तो इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं, उन सब क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है. एंड आपको किसी में भी कोई डाउट आता है तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपके क्वेश्चंस के डाउट सॉल्व कर दूंगी. ओके, आपको सॉल्यूशन डालने की जरूरत नहीं है, आप उनको सॉल्व करना बाय योरसेल्फ. ठीक है, एंड देन शुभम इज आस्किंग ए क्वेश्चन, कैन वी मेक ए पैटर्न इन पाइथन. यस शुभम, आई हैव गिवन ए असाइनमेंट in which you need to make the patterns. Patterns simple है, आपको python में patterns बनाने हैं. कुछ चीजें patterns के लिए, कुछ नई चीजें आपको देखनी है तो वो आप बाकी चीजें पढ़ सकते हो नेट से. Basically आपको एक loop, दो loop कैसे चलाने हैं, सेम लाइन में कैसे प्रिंट करना है, जो आपका प्रिंट होता है, जो सिंपल प्रिंट आप करते हो वो, जैसे आपको कोई भी पैटर्न कुछ भी प्रिंट करना है तो वो हमेशा से क्या करेगा, एक न्यू लाइन लेकर आएगा प्रिंट. आपको न्यू लाइन के लिए कौन सा लिंक नहीं वर्क कर रहा है, एक्चुअली मैं अभी ओपन करके देखती हूँ, मैंने तो कॉपी पेस्ट किया है. इट इज वर्किंग, हाउ कैन यू से इट इज नॉट वर्किंग, इट इज वर्किंग. गरिमा अगेन चेक इट, I'm again sending the link. Just copy the complete link. I think you are missing something. Kesav is also saying link is not opening. Just a second, guys.
Some are saying me it is working and some are telling it is not working. Okay, once more I am sending one short URL of this link. Kindly copy this and try this. Yeah, we will drop a mail also, but just I have provided the link. Kindly copy it. Okay, so you can start work over this. And you do not need to submit the assignments, you need to complete the assignments only. Okay. Now check it, this link is working or not. Okay, guys, so you got it, the things. And after the class, if you need anything, any question, if you have in your mind, you can ask me now. And आपका कोई भी क्वेश्चन रह जाता है, इनकेस क्लास में मैं एड्रेस नहीं कर पाती हूँ, तो आप पर्टिकुलर टॉपिक के नीचे जाके क्वेश्चन लिख क्वेश्चन कमेंट में डाल सकते हैं. लाइक कि आप लूप्स में आपको कोई क्वेश्चन आता है, नहीं समझ आ रहा आपको कुछ, तो आप लूप्स के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसको बाद में आंसर कर दूंगी. ओके, एंड आपको रेगुलरली क्लासेस अटेंड करनी है गाइज, तभी आपको टॉपिक समझ आएंगे. एंड सेम टाइम कल यही क्लास आपका यही टाइम रहेगा, इसी लिंक से आपकी क्लास होगी. वैसे आपको एक घंटे पहले वेबिनार से मेल आ जाएगा, बट स्टिल आपकी सेम क्लास रहेगी. गरिमा, यू डू नॉट नीड टू सबमिट द असाइनमेंट, यू जस्ट नीड टू कंप्लीट इट. ओके, दिस इज जस्ट फॉर योर प्रैक्टिस. At the end, I'll keep some coding competition. So you guys need to practice all the questions. Okay? Okay, guys. Thank you so much. Okay, and I'm going to close it. I'm going to close this session for the today. Okay. Bye bye. And you can watch the YouTube video and just subscribe YouTube channel. Okay, guys?